गाइस देख सकते हो कितने सारे राइडर है, इस चेक कर सकते हो आप लोग। और वो भाई का देखो कैसे चला रहे, हमारे पार्टनर वो भाग गए। और देख सकते हो कितने सारी आ रही है, और देख सकते आप लोग चेक करते रहना कितनी सारी है बस। और देखो अंकल को, अंकल एकदम फुल मौज में चल रहे हैं। गाइस पीछे अभी चेक कर सकते हो। और ये गाइस एकदम फिलहाल बहुत मस्त लग रही है गाड़ी यार, क्या है। गाइस चेक कर सकते हो गाइस यहाँ पे, और हमें उस गाड़ी को देखना है। गाइस चेक करो आप लोग यार, क्या राइडर भाई लोग हैं। और भाई ने हमारा इशारे की, इन भाई ने भी इशारा दिया। और ये पीछे देखो, ओ तेरी ओए आग लगा दी। अरे भाई क्या हो रहा है ये, दम पैन जो फंस गला। गाइस आप चेक करते रहना यार, गाड़ी ये सब क्या है, दबा लेंगे। कहाँ रह गए ये पीछे वाले हमारे। मेरी हुस्न का चर्चा है। ओ गाइस वही वाला है जो गाइस चेक कर सकते हैं यहाँ पे।